हैदराबाद के मज़ाफ़ाती इलाक़ों में गुज़िश्ता आधे घंटे से शदीद बारिश और तेज़ हवाओं का सिलसिला जारी है। हैदराबाद के नए शहर माधापुर, मियाँपुर, बाचपल्ली, निज़ामपेट, बोलारम, मिर्चल, कुकटपल्ली व अतराफ के इलाक़ों में शदीद बारिश रिकॉर्ड की गई। जमेरात को अपनी पेशेंगोई में हैदराबाद महकमा मौसमियात ने मंगल 20 मई तक हैदराबाद और रियासत तेलंगाना के मुतअद्दिद अजला के लिए 50 से 60 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से तेज़ बारिश, गरज चमक, बिजली और तेज़ हवाओं की पेशकयासी की और ऑरेंज अलर्ट जारी किया।